रुको, धूप में चेहरा इतना काला हो गया कि ग्लो गायब हो गया। तो देखो, ये नेचुरल टैन रिमूवर। मैं हूँ मुल्तानी मिट्टी, मुझे 1 चम्मच डालो, मैं डीप टैन हटाती हूँ और स्किन साफ करती हूँ। मैं हूँ चंदन, मुझे आधा चम्मच डालो, मैं टैन कम करता हूँ और ग्लो बढ़ाता हूँ। मैं हूँ गुलाब जल, मुझे जरूरत अनुसार डालो, मैं स्किन को सूद करता हूँ और जलन कम करता हूँ। मैं हूँ एलोवेरा, मुझे 1 चम्मच डालो, मैं स्किन रिपेयर करता हूँ और ड्राइनेस दूर करता हूँ। सबको अच्छे से मिलाओ जब तक स्मूथ पेस्ट न बन जाए। चेहरे पर लगाओ, 10-15 मिनट छोड़ दो, फिर नॉर्मल पानी से धो लो। ऐसे ही नेचुरल स्किन केयर टिप्स के लिए डेसिफिट लाइफ को फॉलो करो।